नमस्कार, मैं हूं गरिमा बसेर। आप देख रहे हैं एनएन न्यूज। मालवा अंचल व क्षेत्र की खबरों को आगे भी देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें, जिससे खबरों की नई अपडेट्स अपने मोबाइल पर मिलती रहे। आइए देखते हैं एनएन न्यूज पर पूरी खबर। लगातार हो रही बारिश की वजह से सोयाबीन की फसल पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं। मध्य प्रदेश के उज्जैन क्षेत्र में लगातार हो रही बारिश, जिसे खाचरो तहसील व आसपास गांव बुरानाबाद, गांव पचलासी व पारसुतिया में सोयाबीन की फसल पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं, जिससे किसान चिंतित थे। किसान मांगीलाल आंजना, राजू आंजना, बद्रीलाल पाटीदार, बुरानाबाद के किसान राधेश्याम जाट, गोपाल जाट, विक्रम जाट, दशरथ जाट, रघुनाथ जी परमार का कहना है कि लगातार हो रही बारिश से सोयाबीन की फसल भी खराब हो सकती है। जून के प्रथम पखवाड़े में जिन किसानों ने 80.90 दिन की किस्म की बोवनी की थी, वह पककर कटने को तैयार है, लेकिन खेतों में नमी होने के कारण किसान कटाई भी नहीं कर पा रहे हैं। जिस तरह से मौसम विभाग इस माह के अंतिम सप्ताह तक बारिश की संभावनाएं जता रहे हैं, उस हिसाब से बारिश होती रही तो किसानों की फसलें खेत में उगने लग जाएगी। पचलासी किसानों का कहना है कि गांव के करीब आधे गांव के लोगों ने मूंगफली उड़द की बोवनी की थी। लगातार बारिश से मूंगफली उड़द लगभग खराब हो चुकी है। पारसुतिया के नेमीचंद पाटीदार, पप्पू पाटीदार किसान ने बताया कि पारसुतिया के कई किसानों की सोयाबीन की फसल खेतों में ही उगने लग गई है। कई किसानों की फसल खेतों में लगातार पानी भरा रहने से सड़ने लगी है। एनएन न्यूज से समर काटकर।